सांस एक हवा जो हमारे अंदर भरी हुई है और इस हवा ने साहिब हम सब का ना बेड़ा वर्क कर रखा है ये हवा जब तक हमारे अंदर है ना साहिब हमारा जो है ना हाल बहुत ख़राब रहेगा तो ये हवा जो है हज़रत अगर ये इंसान के अंदर भरी हुई है तो इंसान अकड़ जाता है गुरूर तकबर करने लग जाता है ये एक इंडिया के बुज़ुर्ग थे सैयद हसन चिश्ती बुज़ुर्ग आपके अमल का ये आलम था कि आप इतना अल्लाह के महबूब तरीन बंदे थे कि आपकी महफिल में जो बंदा सच्चे दिल से आके बैठता ना उसको आका करी मले सलात व सलाम के ख्वाब में ज्यारत होता जो सच्चे दिल से आपकी महफिल में आके बैठता और ये सैदों के घरने का एक थे आपकी महफिल में आने वाले सच्चे दिल से बैठने वाले जितना भी लोग थे उनका आलम ये होता था कि रात को ख्वाब में आका करी मले ही सलात व सलाम की, की जियारत हो जाया करती थी तो एक दिन आपकी बीवी ने बोला कि हज़रत सब को दीदार करवाई जा रहे हैं ज़रा हमें भी दीदार करवा दीजिए ज़रा हमें भी आकर करेंगे सलात व सलाम की, की ज्यारत करवा दीजिए सब को दिखाई जा रही है और ये ये भी हकीकत बात है हज़रत के जो चीज़ हमारे पास हो ना उसकी हमें क़दर नहीं होती अब ये भी ज़रूरी नहीं होता कि अलामा साहब का बयान सुनने जो सारे आए हैं वो बयान सुनने आए होंगे कुछ चेक करने आते हैं कुछ देखने आते हैं कि अलावा साहब बयान कैसा करते गए सब एक जैसे नहीं होते तो वहाँ पर भी कुछ ये माहौल था अंदर हवा भरी हुई है कि लोगों को दिखाई जा रहे हैं बड़े पीर बने हुए हैं घर को तो आप पूछ नहीं रहे, हमें दिखाएं तो हम माने हमें ज्यारत हो तो हम माने कि आप इतना बड़ा काम कर लेते हैं तो कदर नहीं थी तो सैयद बादशाह जो थे आपने फरमाया चलो ठीक है ऐसा करना कि आज ना जो शादी की पहली रात कपड़े पहन के आई थी ना तो वो कपड़े पहन लेना सिंगार कर लेना खुशबू लगा लेना बाल संवार लेना और दुल्हन की तरह ना सज समर के एक कमरे में बैठ जाना फिर देखते हैं जो रब को मंजूर होगा हमारा काम तो रास्ता दिखाना है मंजिल तक पहुँचाना उस रब की ज़ात का काम कहना वो वहाँ पर बैठ गई तो आपने ना तसरफ के साथ वो जो आपकी बीवी थी बुज़ुर्ग हो चुकी थी बूढ़ी थी बिल्कुल उम्र रसीदा तो आपने तसरफ के साथ ना वो जो बूढ़ी औरत थी आपकी बीवी जो थी उनके भाई को खेचा उनको बुलाया वो आए सैद बादशाह के पास बैठे गुफ्तगु हुई तो फिर इजाज़त मांगी कि हज़रत अगर इजाज़त हो तो मैं अपनी बहन को मिल लूँ हज़रत अब यहाँ पर भी बहुत बड़ी बात है कि आज तो हज़रत ये दौर ही नहीं रहा आते हैं जी सीधा मुंह उठा के अंदर किधर आए हैं जी बहन को मिलने आए हया नाम की तो चीज़ नहीं रही तो पहले क्या होता था इजाज़त मांगी जाती थी तो बहन के घर आए हैं इजाज़त मांग रखेगा कि इजाज़त हो तो मैं अपनी बहन को मिल लूँ तो सैयद बादशाह फरमाने लगे आपको बुलाया भी इसी वजह से है। तुम्हारी बहन से मिलवाने के लिए बुलाया गया दिल में ये ख्याल किया तो अंदर जा के क्या देखते गए कि आपकी बहन जो बूढ़ी हो चुकी है उम्र रसीदा गया बाल सफ़ेद हो चुके गए और हालत क्या है कि दुल्हन बन के बैठी हुई बड़े हैरान हुए वहाँ पर तो कुछ नहीं कहा बाहर आए और आकर सैयद बादशाह को अर्ज़ करने लगे कि ये मेरी बहन को क्या हो गया ये इस उम्र में भी इस तरह के शौक़ पाल रही है तो सैयद बादशाह फरमाने लगे इसलिए तो मैंने बुलाया था कि ज़रा आगे हाल देखो कि तेरी बहन क्या कर रही है तो वो जो बंदा आया था उस बूढ़ी औरत का भाई वो वापस बढ़ ला और उसने खूब ज़दोकोब किया वो सख्त जुमले बोले कि वो जो बूढ़ी माई साहबा थी वो रोने लग गई और दिल में ख्याल करने लगी कि शाह साहब ने तो मुझे फ़रमाया था कि हजूर की जजारत होगी ददारे मुस्तफ़ा होगा लेकिन यहाँ पर इन्होंने क्या किया कि मुझे इस उम्र में भी जलील करवा दिया मेरे भाई से मुझे बेज़त करवा दिया तो दिल टूटा दिल में दर्द उठा दिल की दुनिया बदल गई और जो अंदर हवा थी ना वो सारी निकल गई रो रही है तो बाद में जब आपका भाई चला गया तो सैयद बादशाह के पास जाकर अर्ज कर दिया कि आपने आज अच्छा नहीं किया कि आपने मुझे इस उम्र में बेइज्जत करवा दिया तो सैयद बादशाह ने फरमाया कि यही तो करना था मेरा ये मकसद नहीं था जो तूने समझा है लेकिन मकसद ये था जो अंदर हवा भरी हुई है ना उसको निकालना था तो सारी सारा दिन रोती रही रात को जब सोई दिल टूटा हुआ था आंसू से भरा हुआ था दिल की दुनिया बदली हुई थी तो क्या हुआ कि ख्वाब में आका करीम मले सलात सलाम की जीारत हो गई तो सुबह उठी बड़ी खुश कि सैयद जी कमाल हो गया इतना अरसा मैं आपके साथ रही आका करीम मले सलात सलाम की ज़्यारत नहीं हुई लेकिन कल जो मामला हुआ उसके बाद मैं रोती रही मेरा दिल दुखा तकलीफ़ हुई तो रात को आका करी मैंने मरे सलात व सलाम की हो गई तो सैयद बादशाह ने फरमाया यही तो करना था यही तो करना था कि जब दिल की दुनिया बदल जाएगी जब दिल में आका करी मरे सलात सलाम का इश्क घर कर जाएगा तब आका करी मरे व सलाम की ज्यारत होगी वो फरमाया था ना किसी शायर ने कि एक ये जहाँ एक वो जहाँ इन दो जहाँ के दरमिया है फासला एक सांस का जो चल रही तो ये जहाँ जो ना चल रही तो वो जहाँ तो क्यों ना इन सांसों की माला पर मोती परोदो दरूद के फिर चाहे हो ये जहाँ या वो जहाँ साथ होगे वाली ये दो जहाँ तो साहिब ये जब अंदर की फूक निकल जाएगी ना जी जब अकड़ निकल जाएगी तब काम बनेगा हजरत ये ऐसे नहीं है कि साल में एक दफ़ा महफिल करवा ली आका करीम ही सलात व सलाम का नाम ले लिया और अंदर तकबर गुरूर भरा हुआ है इस तरह नहीं काम बनता जब तक अंदर की हवा नहीं निकलती तो हमारे नारे हमारा इश्क का दावा सब ही सन्नारों तक की है आगे कुछ नहीं है जब तक ये दुनिया नहीं बदलती तो इसको जब बदलेंगे ना हज़रत, तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा